डियर स्टूडेंट्स, आज हम रीड करेंगे साउंड ऑफ एडी वर्ड्स के बारे में कि जो भी हमारा वर्ड होगा उसमें क्या होगा, हमें साउंड आएगी इसकी एडी की। देन हमारे पास फर्स्ट वर्ड है बी, डी, एल, एम और पी। ये सारे हमारे पास क्या हैं, वर्ड्स हैं। तो इसमें हम किसको ऐड कर देंगे, ए डी को। ए डी को ऐड करने के बाद जो हमारे पास वर्ड बनेगा वो क्या बन जाएगा, साउंड ऑफ ए डी वर्ड्स। बी एंड ए डी, बी को जब ए डी में ऐड करेंगे तो क्या बन जाएगा, बी ए डी बैट। क्या बन गया, बी ए डी बैट। नेक्स्ट वर्ड है हमारे पास डी ए डी, डी ए डी, डी ए डी से क्या बन गया, डैट। नेक्स्ट है एल ए डी, एल ए डी को जब ऐड करेंगे तो क्या बन गया, लैट। नेक्स्ट है एम ए डी, एम ए डी से क्या बन गया, न्यू वर्ड, मैड। पी ए डी, पी ए डी से क्या बन गया, पी ए डी पैट। तो ये हमारे पास जितने भी वर्ड्स हैं वो क्या हैं, साउंड ऑफ ए डी वर्ड्स हैं।